क्या आपके भी कान में ऐसी आवाज़ आती है? वेल, इसे प्यार से टिनाइटस कहते हैं। दरअसल जब भी हमारे कान में कोई आवाज़ आती है तभी हमारा कान इसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है ताकि वो सिग्नल ब्रेन तक पहुंच सके। लेकिन यहाँ पर आवाज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए हमारे कान का सबसे बड़ा हिस्सा कोक्लिया सबसे ज़्यादा काम आता है। वेल, इसके अंदर छोटे छोटे सेल होते हैं जो आवाज़ के अकॉर्डिंग वाइब्रेट होते हैं और इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं। कई बार हम ज़्यादा देर तक तेज़ आवाज़ सुनने की वजह से कोक्लिया ख़राब हो जाती है, जिससे ब्रेन को पता ही नहीं चलता कि हम कुछ सुन रहे हैं या नहीं। इसीलिए हमें ऐसी आवाज़ सुनाई देती है। और हाँ, जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए।